हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं गाजर और मूली का अचार बनाने जा रही हूँ। सर्दियों के मौसम में मूली गाजर का अचार तो हर घर में बनता ही है। एकदम सिंपल तरीके से मैं बता रही हूँ। गाजर, मूली, अदरक और मिर्च, इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से धुल ले रही हूँ। सारी चीज़ों को धुलने के बाद पंखे के नीचे मैं 5 मिनट तक सूखने के लिए रख दे रही हूँ कि इसके सारे पानी निकल जाएं। उसके बाद मैं इसकी कटिंग करूँगी। 10 मिनट में बनके तैयार हो जाएंगे अचार। सारे सूख गए हैं। मैं इसकी कटिंग करने जा रही हूँ। सबसे पहले मैं छील लूँगी मूली और गाजर को। इस तरह से मैं छिलके उतार लूँगी, फिर उसके बाद कटिंग कर लूँगी। इस तरह से मैं सारी चीज़ों को काट लूँगी। बहुत ही कम समय में बन के तैयार होंगे मूली गाजर के अचार। इधर तब तक मैं मसाला इसमें जो डालना है उसको बता रही हूँ। सौंफ, कलौंजी, सरसों, जीरा, मेथी का दाना, इन सारी चीज़ों को हम भून लेंगे। धनिया ऑलरेडी मैं भून के पीस के रखी रहती हूँ, क्योंकि कुछ ना कुछ मैं बनाती रहती हूँ, इसलिए धनिया को मैं नहीं भून रही हूँ। इन सारी चीज़ों को भून के मैं पीस लूँगी। धीमी आंच में 1 से 1.5 मिनट तक भून लेना है। कि मैं भून ली हूँ। अब ठंडा हो जाने के बाद मैं पीस लूँगी। थोड़ा दरदरा ही पीसूँगी, एकदम महीन नहीं पीसूँगी। सारी चीज़ें तैयार हो गई हैं। ये नींबू दो है, मैं निचोड़ के इसका रस निकालूंगी। आप चाहें तो आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। धनिया का पत्ता, मसाला, ये सारी चीज़ों को, गाजर, मूली, सारी चीज़ों को हमने कट कर लिया है। मैं पकाने जा रही हूँ। थोड़ा सा ऑयल डाली। अब मसाले में हल्दी, काश्मीरी मिर्च, सारी चीज़ों को मिला लूँगी। उधर तेल भी गर्म हो गए हैं। अब इसमें मैं हींग डालूँगी थोड़ा सा। उसके बाद कटिंग की हुई गाजर, मिर्चा, मूली, अदरक, सारी चीज़ों को मैं भून लूँगी 1 से 1.5 मिनट तक। बहुत जल्दी बनके तैयार होंगे अचार। मैं भून ले रही हूँ। खाने में बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छे होते हैं गाजर मूली के अचार। अब मैं इसमें मसाले को डाल दे रही हूँ। नींबू का रस डाल दूँगी। आप चाहें तो आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। स्वाद के अकॉर्डिंग नमक डालूँगी। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दूँगी। इसी तरह से चलाते रहना है। 10 मिनट में आपके अचार बनके तैयार हो जाते हैं। 1 से 1.5 मिनट तक इसी तरह से हम भून लेंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छे अचार बनके तैयार हुए हैं।
एकदम सिंपल तरीके से मैं बनाई हूँ। अभी बन के तैयार हो गए हैं। मैं इसमें धनिया का पत्ता डाल दे रही हूँ, अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ। अचार बनके तैयार हो गए हैं। सर्दियों में अक्सर हर घरों में बनता है, इसी तरह से आप बना लीजिएगा एकदम सिंपल तरीके से। मैं ठंडा करके इसको एक डब्बे में रख दूंगी। फ्रिज में 1 से 1.5 महीने तक आप खा सकते हैं इसको। तैयार हो गए हैं अचार बनके। खाने में बहुत ही अच्छे होते हैं। एक रोटी की जगह आप 2 रोटी खाएंगे। आप रोटी के साथ, चावल दाल के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। खाने बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छे हैं अचार। आप इसको फ्रिज में रख के 1 से 1.5 महीने तक खा सकते हैं। इसी तरह से मैं रख देती हूँ। अक्सर बनाते रहती हूँ गाजर मूली के अचार। आप सबको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। अगर आप सबको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों। अगले वीडियो में आप सबके लिए नई रेसिपी लेके आऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय।